डे 10 ऑफ फीडिंग बर्ड्स। सबसे पहले डेली हमेशा की तरह पिजन आया था, जो कि हर रोज़ आता है। इसका नाम मैंने डेली यूज़र डाल दिया है। अब ये मतलब एक दिन भी इसने मिस नहीं किया। कल बारिश सी तब भी आया था। फिर उसके बाद कुछ पैरेट आए थे जो कि आराम से अपने चावल खा रहे थे। फिर इनके बाद पूरा इनका झुंड आया था जिन्होंने मज़े से चावल खाए थे। अभी आप देख सकते हैं कि कितने मज़े से इनका पूरा झुंड चावल खा रहा है। और ये आज इनको क्वांटिटी इनकी चावल की काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दी थी। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय बाय।